हम लोग बोगोमिलिच यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं जो कि कीव में सिचुएटेड है फिलहाल। एंड अभी हम चारों लोग अभी यहाँ पर फंसे हुए हैं। इनफैक्ट अप्रॉक्सीमेटली 300 से 400 ये इंडियन हॉस्टल स्टूडेंट्स में। हैं जो हॉस्टल में अभी फंसे हुए हैं फिलहाल। एंड अभी जो हमें रिसेंट न्यूज़ मिल रही है उसके हिसाब से एम्बेसी ये कह रही है, एम्बेसी बेसिकली कॉन्ट्रैक्टर्स पे शिफ्ट कर रही है अपना फोकस कि कॉन्ट्रैक्टर्स ही लेके तुम्हें आएंगे वहाँ पे। एम्बेसी बस ये कह रही है कि तुम जहाँ पर हो वहीं पर हो। एक्चुअली हमें ये न्यूज़ मिली थी कि हमें यहाँ से रोमेनिया, स्लोवाकिया, पोलैंड और हंगरी बॉर्डर की तरफ लेकर के जाया जाएगा। बट हम कीव में हैं और वो बॉर्डर लगभग बाई रोडवे एटलीस्ट 12 to 13 आवर्स का जर्नी है। तो वहाँ पे जाने के लिए हमें बाई रोड ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा, जो कि हमारे पास अभी कुछ भी अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे ना बस चल रही है, ना ही कोई कैब वगैरह है, ना कोई कैब सर्विस है, ना ही हॉस्टल की तरफ से कुछ भी ऐसा प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है अभी। एंड एम्बेसी की तरफ से अभी किसी एजेंट ने ऐसा बताया है एक ग्रुप में कि एम्बेसी से उन्होंने बात किया है, तो एम्बेसी ने ये बोला है सिर्फ कि हम ऐसा कुछ प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। तो जो भी प्रोवाइड होगा वो एजेंट की तरफ से प्रोवाइड होगा। सो आई और डोंट नो अभी कितने टाइम में हमें मदद मिलेगी या नहीं। और हमारे आसपास के परसों इलाके में सुबह 4 बजे से इनफैक्ट बॉम्बिंग स्टार्ट हो चुकी है या और उसके बाद से थ्रू आउट पैनिक रहा है। हम यहाँ पे बिल्कुल भी सो नहीं पा रहे हैं, आराम नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि बॉम्बिंग की आवाज़ कंटिन्यूसली कुछ घंटों पे हमें आ रही है लगातार। तो अभी यहाँ पे सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है। और हम अभी 2 घंटे पहले आई थिंक हम अभी नीचे बंकर से वापस आए हैं, बेसमेंट से जो कि वापस आए हैं, हॉस्टल के नीचे जाने है। वाले हैं। जहाँ पे सिचुएशन बहुत ही ख़राब है। उसकी वीडियो हम आपको भेज देंगे अलग से कि वहाँ पर एक तो बहुत ही लिमिटेड स्पेस है, बेसमेंट होने की वजह से सफोकेशन भी हो रही है और स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है इंडियंस की यहाँ पे। एटलीस्ट तो कुछ 500 भी 500 फैसिलिटीज भी प्रोवाइडेड नहीं है। कुछ भी फैसिलिटीज़ प्रोवाइडेड नहीं है फिलहाल। तो अभी जब तक हमारे पास स्टेपल फूड है अभी, तो उसी के हिसाब से हम लोग अभी डील कर रहे हैं। और आगे कब तक हमारे पास रहेगा ये हमें कोई आइडिया नहीं है। और बंकर में इतना स्पेस है नहीं कि एटलीस्ट लगभग 500 बच्चे, जहाँ तक कि हमारा अनुमान है 500 बच्चे शायद फंसे हों वहाँ पे। फंसे नहीं, अभी तो हम सेफ्टी के लिए बंकर्स में ही जा रहे हैं, क्योंकि अभी रात में जो है वो बॉम्बिंग होते हैं यहाँ पे। तो हमारा इकलौता जो बॉम्ब शेल्टर है जो नियरेस्ट है वो हमारे हॉस्टल के जस्ट नीचे ही है। बट वहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि अदर यूनिवर्सिटीज़ से भी जो ट्रैवल करके आए हैं यहाँ पे कीव में, तो उन्हें भी हमने हॉस्टल में शेल्टर करवाया है। और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे फंसे पड़े हुए हैं। हम ये डिमांड कर रहे हैं अभी तो कि हमें जल्द से जल्द यहाँ से रेस्क्यू किया जाए, इवैक्यूएट किया जाए एटलीस्ट किसी बॉर्डर पे। ऐसे सेफ बॉर्डर पे, जहाँ पे हम बाद में फिर से इवैक्यूएट हो जाएं। बट अभी इस माहौल में, इस वॉर के टेंशन में हमें यहाँ से बाहर निकाला जा सके। एंड सिचुएशन हमें और भी ज़्यादा अलार्मिंग अब इसलिए लग रही है क्योंकि अभी जहाँ तक हमें न्यूज़ मिल पा रही है, वी डोंट नो कि ये फेक है कि रियल है, बट एक यूक्रेनियन फ्रेंड से बात करी, उसने कहा कि ऐसा ऑन ग्राउंड हो रहा है कि यूक्रेनियंस को ये नॉर्मल लोगों को ये गन्स वेपन्स प्रोवाइड कर रहे हैं एंड अप्रॉक्सीमेटली 20,000 गन्स प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसके वजह से क्या हो रहा है कि वो कुछ यूक्रेनियंस जो इंडियंस कुछ फ्लैट्स पे हैं उन पे शायद जाके लूट वगैरह की कोशिश डोर कर रहे नॉक हैं, करके डोर फिर नॉक उन्हें करके। बाहर तो अभी बुला हमें रहे हैं, फिर ऐसा ये कुछ। मैसेज आया है, एडवाइजरी आई है कि बिना मतलब अब हमें पता नहीं है कि कौन आने वाला है तो हम डोर ना खोलें फ्लैट्स वगैरह पे। हालांकि हॉस्टल में ये चीज़ तो नहीं है क्योंकि सारे साथ में, बट फ्लैट्स में ये सीन है। तो ये सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा अभी क्रिटिकल होती जा रही है। बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होती जा रही है। एंड यहाँ पे कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं दिख रहा हमें। थ्रू आउट कुछ ना कुछ हमें बॉम्बिंग की आवाज़ आ ही रही है दूर से। हमारे हॉस्टल के आसपास अभी तो कुछ नहीं हुआ है, बट देन पैनिक सिचुएशन हमेशा क्रिएटेड है। लोग जैसे ही एक बॉम्बिंग की आवाज़ आ रही है तुरंत नीचे जा रहे हैं, बेसमेंट में रह रहे हैं। और क्योंकि वहाँ पे सफोकेशन हो रही है इसलिए ज़्यादा टाइम वहाँ पे हम रह नहीं सकते, तो फिर वहाँ से हम वापस ऊपर आ रहे हैं। तो आई थिंक हम कब तक हम इस तरह से कर पाएंगे हमें कोई आइडिया नहीं है। तो जितनी जल्दी हमें इवैक्यूएशन के लिए कुछ भी हो सकता है, इंडियन गवर्नमेंट कुछ भी कर सकती है, हमें बस बॉर्डर्स तक पहुंचा सके तो उतना ही हमारे लिए अच्छा होगा। एंड हम लोग अभी कुछ और कर भी नहीं सकते हैं, इसलिए हमें ये वीडियो बना रहे हैं कि जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और गवर्नमेंट कुछ कर सकती है तो उन पे पास पहुंचे ये। एंड इंडियन गवर्नमेंट से जो हमें हेल्प मिलनी चाहिए वो हमें मिल तो जा रही है, लाइक हमें इवैक्यूएट किया जा रहा है, मे बी एयरलिफ्ट किया भी जा सके। बट जो मेन प्रॉब्लम है अभी कीव के अंदर जितने भी सारे बच्चे फंसे हुए हैं, कीव चाहे वो बोगोमिलिच यूनिवर्सिटी के हों, चाहे KMU के हों, या फिर तरस के बच्चे हों, उन्हें यहाँ से बॉर्डर तक जाने के लिए जो दिक्कत हो रही है सिर्फ वही एक मेन प्रॉब्लम है। क्योंकि हम अगर जो बाई रूट भी जा रहे हैं, रोडवेज के थ्रू जा रहे हैं, तो भी दिक्कत हो सकती है हमारे ऊपर, शायद मे बी अटैक हो सके या ना हो सके, वो इस बात की हमें डर सता रही है। तो अभी हम वापस ये हमें एक बॉम्बिंग की हाँ, आवाज़ अभी जस्ट एक सुनाई पड़ी है ब्लास्ट सुनाई दिया है बाहर से ही कहीं एंड पे। ये सिचुएशन हमेशा ही है। मतलब ये अब इतनी नॉर्मल हो गई है चीज़ कि अब हम इस पर रिएक्ट करना भी बंद कर चुके हैं।
जो कि ऑफ कोर्स सिचुएशन ये सही नहीं है। इसकी वजह से वापस हम नीचे जाएंगे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ रखी होगी। एंड अभी हम सिर्फ खाना खाने के लिए ऊपर आए थे, बस खाना खा के हम सारे अभी वापस नीचे ही जा रहे हैं अभी फिलहाल। और शायद रात भर हमें वहीं और पे रात भर रहना हमें वहीं पर पड़ा। रहना पड़ेगा, क्योंकि हर समय मोस्टली ये सुबह के टाइम ज़्यादा अटैक होता है, सुबह 3-4 बजे। तो ऑफ कोर्स फिर रात में हम फिर उठना ही पड़ेगा, इसलिए अभी हम सारे अभी रात में जा रहे हैं बेसमेंट में। एंड आई डोंट नो रात तक सिचुएशन वहाँ पे कैसा रहेगा, कितने भीड़ रहेगी रात में, फिर सुबह कैसा होगा, अंदर नेटवर्क आएगा कि नहीं आएगा। हालांकि बाहर के गेट्स में, बाहर के एरिया में तो नेटवर्क आ रहा था, बट अंदर हमें नहीं पता कि और अंदर जाने पे नेटवर्क आएगा कि नहीं आएगा। हम बंकर कोई के श्योरिटी थोड़ा नहीं है। आउटर में ही थे, तो थोड़ा नेटवर्क आ रहा था। बट हमारा बंकर थोड़ा सा बड़ा है, जहाँ पे हमें थोड़ा अंदर जाना पड़ता है। मे बी वहाँ पे एंड ये आए हॉस्टल ना सिर्फ आए। सिर्फ हॉस्टल के बच्चों को अकोमोडेट नहीं कर रहा, ये फिलहाल जितने भी कीव में इंडियंस हैं सबको अकोमोडेट कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। बट देन लिमिटेड सप्लाई है, लिमिटेड Need स्पेस बढ़ती है, है। लिमिटेड रिसोर्स है, बट लोग बढ़ते जा रहे हैं 2-3 और दिन में शायद suffocation हो रहे। पैनिक सिचुएशन भी हो सकता है, तो इस वजह से तो जितनी जल्दी अगर हो बहुत सके जल्दी तो। कुछ नहीं किया गया तो फिर दिक्कतें शुरू हो जाएंगी। यहाँ पर कैश विड्रॉ नहीं कर पा रहे हम, एटीएम सारे बंद हैं, आउट ऑफ सर्विस हैं। तो हमारे पास भी लिमिटेड कैश है अभी, इन स्पाइट ऑफ की पैसे हमारे इंडियन कार्ड में है, बट हम विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं अभी। सिचुएशन क्योंकि एटीएम वगैरह सब एटीएम कुछ वगैरह बंद आउट है, ऑफ बैंक सर्विस है। वगैरह सब बंद है। एंड हम डॉलर्स हमारे पास अभी है नहीं, बिकॉज अभी तो हम आए नहीं है, बहुत पहले से ही हम यहाँ पर ऑलरेडी रह रहे हैं। तो अभी सिचुएशन जितनी जल्दी हो सके, जितनी भी जल्दी हो सके, गवर्नमेंट कुछ कर सकती है तो हमें करे। हमें बस किसी तरह यूक्रेन बॉर्डर के यूक्रेन बस पार कर ले, उसके बाद तो हम वेट कर ही सकते हैं इवैक्यूएशन फ्लाइट्स का। आई थिंक दैट्स ऑल। एंड बाय द वे, दिस इज आर्यन। पूजा, एंड दिस इज शिवेंद्र पांडे। साक्षी, हम चारों थर्ड कोर्स के स्टूडेंट हैं, बोगोमिलिट्स बोगोमिलिट्स। यूनिवर्सिटी। एंड हमारा जो प्रेजेंट लोकेशन है, जो बेसमेंट का लोकेशन है हमारा हॉस्टल, वो है चोक्लोविस्की बुलवार्ड 39। And the nearest metro station is Shulyaska, and the nearest railway station is Karavavidachi railway station. सो जितनी जल्दी हेल्प हो सके प्लीज, एंड जितनी ज़्यादा स्प्रेड कर सकें आप ये वीडियो प्लीज करिए, Yeah. बिकॉज दिस इज ऑल द हेल्प वी कैन गेट। थैंक यू। Thank you so थैंक much. यू।